दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है। आज हम लोग सीखेंगे कि दरवाजे में स्मार्ट लॉक कैसे लगाया जाता है। हम आपको पूरी जानकारी देंगे ए टू जेड। ये हम लोग का स्मार्ट लॉक का पूरा पार्ट है। कैमरे को थोड़ा सा पार्ट में करिए। ये सेंसर किट है और ये हम लोग का लॉकर है। इसको आप देख सकते हैं। और जो है ये हम लोग का सामने का हैंडल है और ये जो है इसमें बैटरी लगती है। आइए फटाफट हम लोग सेट करके पहले देख लेते हैं। इस दरवाजे में हम पहले से ही इसका खांचा काट चुके हैं ताकि वीडियो काफ़ी लंबी ना हो सके। कैमरे को थोड़ा सा पास में करिए और हम इसमें फिटिंग करके पहले देखेंगे कि अच्छे से हमारा लॉक जो है बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। अगर कहीं फंसता है तो उसी टाइम इसको कट कर लेंगे। और ये सेंसर का जो वायर है इसको आराम से एक सिरे से ऊपर करके वीडियो निकाल लेंगे और उसके बाद यहाँ से होके बोलेगा यहाँ दबाएंगे। ये दबाने पे बिल्कुल देखिए आराम से बैठ जा रहा है। अगर वीडियो को आप स्किप करके देखेंगे तो आधी बात समझ में आएगी, आधी नहीं समझ में आएगी, फिर आप भी गलती कर बैठेंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आप अगर लगा रहे हैं और सीख रहे हैं तो पूरा वीडियो देखेंगे तभी पूरी जानकारी मिल पाएगी। ठीक है दोस्तों। हम जो है वीडियो को बिल्कुल भी फास्ट नहीं करेंगे। थोड़ी सी वीडियो लंबी तो हो जाएगी लेकिन आपको जानकारी पूरी देंगे। ये देखिए अभी हमारा लॉक भी काम करने लगा। अब इसमें जो है ये चाबी वाला जो पिन होता है इसको भी लगा करके अच्छे से टाइट कर लेंगे। ये अभी हम देख रहे हैं, ये देखिए ये चाबी भी आराम से बिल्कुल काम कर रही है। और अभी देखिए इसमें बैटरी डालेंगे। और वीडियो अगर आपको लग रही है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। वजह से भी जूम कर इसमें करना कुछ नहीं है। इसमें ये एक सॉकेट जो है इसका मेल फीमेल देख करके दबा देंगे और उसके बाद ये बैटरी वाला कीड़ा जो होता है ये पीछे की तरफ, दरवाजे के पीछे की तरफ रहता है। और इसमें बैटरी का तार जोड़ने के बाद हमारा सिस्टम चालू हो चुका है और अब हम इसको सेट करेंगे। अभी हम लोग का चारकोल ये एक पिन आता है जो हैंडल में लगता है। इसको लगाने में थोड़ा सा दिक्कत होता है लेकिन आराम से लगाइएगा तो लग जाएगा। वायर को पूरा बचा करके सेंटर मिला करके ये हैंडल अभी काम नहीं कर रहा है
ये कार्ड लगने के बाद काम करता है। और एक पिन इधर भी लगेगा। तार को समेट करके इसी में हम लोग अंदर डाल देंगे ताकि हैंडल घुमाने में कहीं कट न जाए। और इधर की तरफ डबल रहता है, एक पतला पिन रहता है और एक मोटा पिन रहता है। ये देखिए आराम से बैठ गया। अब इसमें हम लोग पेच को अच्छे से टाइट कर देंगे। थोड़ा झाला लौकत नहीं। अब इसमें हम लोग चाबी लगा करके देखेंगे। चाबी लगाने के लिए ये पिन निकाला जाता है, ढक्कन उसका। लॉक हम लोग का पूरा रेडी हो गया है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों और बेल आइकन साथ में प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।